धार्मिक मैडम बता दो कब से स्टार्ट करना है। हाँ, यस मैडम, मैं रिकॉर्डिंग शुरू करती हूँ, जस्ट अ मिनट। हाँ यस, वेरी गुड मॉर्निंग टू वन एंड ऑल। टुडे वंस अगेन वी हैव इनवाइटेड रिस्पेक्टेड डॉक्टर मलिक मैडम, एंड हर टुडेज टॉपिक इज इंट्रोडक्शन टू रोबोटिक्स। आई रिक्वेस्ट यू मैम टू काइंडली स्टार्ट योर सेशन। ओके। थैंक यू धार्मिक मैडम, वेलकम एंड गुड मॉर्निंग टू ऑल। गुड मॉर्निंग मैम। गुड मॉर्निंग मैम। मॉर्निंग मैम। सो इज माई स्क्रीन विजिबल टू ऑल? यस मैडम, इट इज फाइन, यू कैन स्टार्ट। यस मैम। सो द टॉपिक फॉर टूडे इज इंट्रोडक्शन टू रोबोटिक्स। इन दिस टॉपिक आई एम गोइंग टू कवर द बेसिक एस्पेक्ट्स ऑफ रोबोटिक्स, द डिफरेंट टाइप ऑफ रोबोट्स एंड वॉट आर द डिफरेंट एप्लीकेशन एरियाज। And at the end, I am going to take one case study as a robot, which is E-Yantra. And the project of E-Yantra is initiated by NME ICT, IIT Mumbai, where it encouraged the colleges to set up the lab of E-Yantra at the various institutions. And they recommend you the set of equipments and the robots, where they give you the free of cost training on these robots, and material is also available to the faculties and students. So such type of robotics culture can be developed by learning this today's talk. So we will first start with what is robot. Generally, the robot is a interdisciplinary area where the mechanical, electronics, and the computer science engineers can be involved in the development of a robot. So, robot is a mechanical or a virtual or artificial agent, and they are electromechanical system, and they have certain properties. By appearance or the movement, they conveys the sense that it has intent. So, जो भी रोबोट होगा उसका कोई पर्पज होगा, they will be involved for some work, they have some intent, and it can be a physical or it can be a virtual software agents also. What are the properties of robot? The robot first property is that robot is not natural, they are artificially created. Second, they sense the environment. And sense the environment means to accomplish the purpose, they need to take the reading. They need to take the reading or input from the environment. So they should sense the environment. At the same time, after sensing something, they will do some work. So their work will manipulate the things. So they can manipulate the things with them. They have the degree of intelligence. This is the main part of the robot, because we want something to be mechanically done or to do such things mechanical done, human intelligence should also be there. So without intelligence, the purpose of the robot is, I think it is not useful. So intelligence has to be present with help of programming. They are programmable. They can move, they can rotate, they can translate. Yes. So robot is a machine that performs the job automatically, which is controlled by the computer. So we again elaborate the robotics. Robotics is a field of engineering, science, and technology. And you can say the robots are alternative to the human being.
They are not replacing, but they are alternative to the human being. Robot do all the things which are programmed to them. So they can never be intelligent than the human being, but they can do some of the work more efficiently than the human being because they are the machines. So robotics is dealing in the robotics. If you want to work, first you need to focus on the design of a robot. And then after designing the robot, after designing the purpose of a robot, you have to define the operations of a robot as well. What operation it is going to do, how it will take the input, how it will take the feedback, how it will give the output. The robot is used to perform the given task, and to do the given task, it can take the reading or information from the surrounding. To take the information from the surrounding, it can be human, it can be typed information, it can be information from some sensors, or it can be any other information that robot can take from the surrounding. Robots can be a centrally controlled robot, or it can be multiple controlled robot. A centrally controlled robot means only one processor is there, a single reasoning system is there, which is controlling the robot. The second type of robot is multiple processors are present, and the reasoning system are also with them on a multiple ways. So these two type of robots exist, where you can have a single microprocessor or there can be the multiple microprocessors, and the robots will have the controlling mechanism. The controlling mechanism will control the input as well as output. Dharmik madam, everything is okay? Yes madam, you're okay. Audible and screen is also visible. Okay. Yeah. So what are the laws of a robotics? The law number one is that the robot may not injure the human being. Second law is that they should obey the orders given to them, and by following the law number one, they can obey the order, but they cannot injure the human being. The law number three is the robot must protect its own existence. So whenever you are designing a robot, every law has to be followed. So every robot has three aspects. The aspect number one is mechanical design. Aspect number two is some electronics is present. And aspect number three is programming. For the mechanical design, take the example of some robot which is going to have the auto cleaning. If a auto cleaning is to be done by the robot, you need to have the mechanical devices like kind of motors, some of the torque considerations, weight consideration, mechanism for driving, gripping, clamping, climbing, or so on. So it depends on the application. So mechanical constraints are going to present. The second is electronics aspect, because you need to have the processors, you need to have some sensors, you need to have the various input output devices. So electronic devices will be the part of a robot. And from the programming aspects, because you want to incorporate the intelligence, you want to drive your processor, so microcontroller need to be programmed. Programming has to be done. You need to communicate with the input devices. You need to communicate with the output devices. And intelligent algorithm should also be the part of robot. So robot is not a single disciplinary area. It has multidisciplinary area, and you need the expertise from the different domains. The robots can be industrial robotics, industrial robots, or mobile robots, or educational robots, or domestic robots, and many more. As the name suggests, the industrial robot says the industrial robot will be solving the problem of the industries. Generally, we use the robots where the man cannot go, and where we want to keep human being as on a safer side, and we want that machine to go on the
are working for the industries such as welding, material handling, or dispatching of a material, the different inspections, they can be done by the robots in the industries. So every automation is in industry is done by the robots. Robots also has certain different types, so we are not focusing on the industrial robots in today's class. Then we come to the mobile robots. The mobile robots have the legs. They are moving from one area to another area, and if a device is moving, you need to track the path, you need to have the wheels as well. So different type of mobile robots can be where it can be land based wheeled, tracked or leg robots. There can be air based robot, there can be water based robots, submarine, there can be robots for the auto cleaning, to send a robot into a mines, and dangerous areas are present, a human being cannot go, you can send a robot to get the reading. So such type of things a robot can handle. So if the robot is moving, then we call it as a mobile robot. The educational robots, where the robots, generally the robots are solving a specific problem. They are not generalized. Say for example, a nurse is replaced with a human being. The robot is replacing a nurse. So it has been taught how to give a medicine to a patient, how to keep the reading, how to do the various services to the patients. So all robots have some specific purpose. They are meant only for them. So educational robots are meant to educate the students or a human being. It is like a bring school to the students. So they will be teaching certain concepts. They are not that they are teaching everything. There are certain example of educational robot: cubelets, root, dash and dot, ozoboot, mboot. So I could go through the Amazon, I could see the cubelets, they are the robot blocks. So by doing this, these robot blocks are to develop the problem solving skill in the students or in the human being. So they have certain intelligence and they are meant to teach some problem solving skill to us. So these mobile robots are meant for a specific purpose where they will be used for the educational purpose. The domestic robots are meant to help the domestic purpose, like they are doing certain household tasks like cleaning, talking, walking, and other things. Currently, the factory robots are used in the mechanical industries for the production, welding, and painting. They are also used for the packaging. In the electronic industries, they are used to place the chip on the circuit boards. In the automated guided vehicles, the robots are used for certain specific tasks, like for instance, for hospitals, for production, and the other things. Other robot uses for bomb disabling, for cleaning, for fruit harvesting, for exploration, underwater and different areas exploration, you can use the robots. They are some of the examples of the robot, where if it is automated vehicle, then it is also a robot. If it is a satellite, it is also a robot. If you are using a machine into the war field, it is again a robot. A human being is controlling this robot, and we are protecting the human being by sending this machine on a war field. So certain type of robots you all must be knowing. Nowadays, one very interesting example of robot is that robot has been involved in the automated investment also.
So they used to search the various parameters on the net or some stocks, and automatically they find certain, they have the intelligence, and they automatically invest the money and they sell out the stocks on a proper time. So such type of intelligent robots or robotic environments are present, which are helping us to invest in a proper way. Earlier, we used, when a human being is present, they used to study the stock and they used to take the trainings, and the risk was involved into it. But the robots are smarter than us because they can see much more than us. They can process more information than the human being. So they can be much intelligent than us. The robot software architecture can be of two type. One is that traditional robots jo the, wo traditional robots, they were based on the centralized control. Jisme control jo aapka processor bhi ek tha, one processor, that was centralized control, aur jo reasoning system tha wo bhi single centrally controlled tha. They were the traditional robot. पर जब भी कोई सेंट्रल कंट्रोल चीज़ें होती है तो उसका डिसएडवांटेज क्या रहता है कि उसमें एक एक ही मशीन पर ऑल द प्रेशर कम्स, तो रिसोर्स उतना नहीं मिल पाता जितना डिस्ट्रीब्यूटेड सिस्टम में मिलता है. तो सेंट्रली कंट्रोल्ड रोबोट का एडवांटेज क्या है कि यू हैव ऑल द थिंग्स ऑन वन प्लेस, यू कैन कंट्रोल ऑल द थिंग्स एट वन प्लेस. पर इसका डिसएडवांटेज क्या है कि आपका पास एक ही यू कैन से सर्वर इज प्रेजेंट हु इज कंट्रोलिंग, तो उसके अगर इंफ्रास्ट्रक्चर इज लेस तो वो सारी चीजों को प्रॉपरली कंट्रोल नहीं कर पाता. यू हैव ओनली सिंगल ब्रेन, तो सिंगल ब्रेन से कभी भी मल्टीपल ब्रेन आपका मोर इंटेलिजेंट रहता है. तो सेंट्रल कंट्रोल रोबोट्स आर, आई थिंक दे आर लेस एफिशिएंट. ट्रेडिशनली वी यूज टू हैव द सेंट्रलाइज्ड रोबोट्स. And the reasoning system is also centralized. The other form of software architecture is first was centrally controlled robot. The another is human controlled robot, जो हमारे लिए बिल्कुल भी useful नहीं है. We do not want the human. जैसे human ने बोला, it is like human control means जहाँ पे manual intervention बहुत ज़्यादा है पर robot का कोई काम नहीं है. They are called as a human controlled robot. जिसमें कोई भी AI नहीं है, तो दे आर नॉट यूजफुल नावर डेज, पर फॉर स्पेसिफिक पर्पज दे कैन बी यूजफुल. द सेकेंड टाइप ऑफ रोबोट कैन बी सिंक्रोनस रोबोट, जिसमें आपका सिंक्रोनस रोबोट में सेंट्रल कंट्रोल रहेगा, इट इज गोइंग टू कंट्रोल ऑल द एस्पेक्ट्स ऑफ रोबोट. एसिंक्रोनस में इट इज अ डिस्ट्रीब्यूटेड सिस्टम, जिसमें एक सेंट्रल यूनिट नहीं है. यू हैव द डिस्ट्रीब्यूटेड कंट्रोल. डिस्ट्रीब्यूटेड हम क्या रोबोट में वॉट थिंग्स यू कैन कंट्रोल. फर्स्ट इज कि आपका एक सेंट्रल कंट्रोल है जो प्रोसेसर को इंस्ट्रक्शन दे रहा है, एंड इंस्ट्रक्शंस आर फॉर व्हेन टू टेक द इनपुट एंड व्हेन टू गिव द आउटपुट. सेकंड क्या हो सकता है कि एक प्रोसेसर के लिए तो आपके पास एक कंट्रोल है. यू नीड अ कंट्रोल फॉर इनपुट विच इज सेंसर, यू नीड अ कंट्रोल फॉर आउटपुट विच इज मे बी एनी मूवमेंट, मे बी एनी डिस्प्ले. तो आपने यहाँ पे इंस्टेड ऑफ वन प्रोसेसर यू आर यूजिंग processor and they are also programmed. So distributed control mein everyone has a brain, everyone has a intelligence. You can incorporate a different control for the input, different control for the movement as well. Sir 12:30 ke baad aaiye, mera lecture shuru hai. The next type of robot is insect-based robots, where you have the multiple agents or a multiple processors, and every processor is contributing to some aspect. So nowadays, many robots are coming as a reactive robots. The reactive robots have no pre-planning; they are just the reaction, and they are also known as a behavioral control. So this is a new type of robot. जो आपके ये जो reactive robots हैं, they are the new type of robot. We call them as a subsumption. So the robots are controlled by the simple processor,
and they are reactive based and they are also known as a behavioral based architecture. So I think they are only going to react and behavior will be represented by them. Now we will see for the robot what are the different, you can say what you need to plan or to design the various robots. Usme kaun kaun se, what are the different type of aspect that you need to incorporate. So sabse pehle aapka jo hai, if it is a mission planning means ki aapko jo robot banana hai wo aapka mission kya hai, that is your mission. So aapko robot, if you want to create a robot, तो आपको क्या करना है कि यू नीड टू फाइंड आउट कि मुझे व्हाट आर माय पॉसिबल स्टेट्स इज कि इनिशियली मेरा रोबोट कौन से स्टेट में रहेगा, फिर उसका जब मैं कुछ एक्शन करूंगी तो वो कौन से स्टेट में जाएगा, उसके ट्रांजिशन के क्या ऑपरेशन रहेंगे, उसका ट्रांजिशन कैसे होगा, क्या एक्शन रहेंगे और फाइनली आपको व्हाट इज योर गोल स्टेट. सो आपको जो अपना पूरा सिस्टम है उसको पूरा ऑल थिंग्स हैज टू बी रिप्रेजेंट इन टर्म्स ऑफ स्टेट्स एंड यू हैव टू डिफाइन योर गोल स्टेट. तो आपको जो इसमें प्लानिंग करना है, यू वांट टू मूव फ्रॉम पॉइंट वन टू पॉइंट टू एंड हाउ टू गेट सच टाइप ऑफ मूवमेंट एंड यू हैव टू मॉनिटर द इंटरनल स्टेट्स ऑल्सो. एक स्टेट से दूसरे स्टेट में ट्रांजिशन कैसे होगा और स्टार्ट से होके आप गोल तक कैसे पहुंचेंगे. This is your first step of planning. The second step of planning is you need to plan the path. कि आपका जो रोबोट है वो कौन से पाथ पे मूव करेगा. जिस पाथ पे आपका रोबोट मूव करेगा, देट कैन बी द स्ट्रेट लाइन्स, दे कैन फॉलो द कर्व, दे कैन ट्रेस द वॉल्स. एंड जब आप पाथ का कभी भी मूवमेंट करते हैं तो उस मूवमेंट पाथ के टाइम पे आपको क्या क्या देख लेना पड़ता है कि आपका जो वॉट एवर पाथ यू हैव सेलेक्टेड, रोबोट आपका कितना अहेड पाथ इट कैन व्यू, हाउ मच पाथ कैन बी व्यूड अहेड, दैट यू नीड टू सी. एंड रोबोट इज गोइंग टू जनरेट द इंटायर पाथ या फिर एग्जिस्टिंग पाथ पर ही क्रिएट आपका रोबोट चलेगा. और कैन योर रोबोट बी बैक ट्रैक, बैक ट्रैक मीन्स बैक मूवमेंट की आपका रोबोट कर सकता है. सो पाथ प्लानिंग में हम क्या करेंगे, पाथ प्लानिंग में आपको यू नीड टू फाइंड आउट द टाइप ऑफ मूवमेंट एंड एडिशनली यू नीड टू फाइंड आउट कि उसको फ्यूचर एस्पेक्ट होना चाहिए क्या, कितने आगे का पाथ वो देख सकता है, वो आपके बनाए हुए पाथ पे चलेगा या अपना पाथ खुद बनाएगा, और कैन इट बैक ट्रैक, बैक मूवमेंट्स आर अलाउड और नॉट. To follow the path, इसमें there can be the different path. एक path क्या हो सकता है आपका, if it is a indoor robot, तो it will be following the floor. And if it is a autonomous car, तो autonomous car जो रहेगी वो road को follow करेगी. It is going to follow the road. For any other vehicles, you can use the GPS system to follow the path. तो पाथ को भी फॉलो करने के वन दिस फॉल इफ यू आर फॉलोइंग द फ्लोर मीन्स रोबोट हैज जनरेटेड इट्स ओन पाथ. इफ योर कार इज फॉलोइंग द रोड, यानी रोबोट को सारे रोड का पूरा मैप जो है इट शुड बी विद द रोबोट. और या फिर आपको जीपीएस फॉलो कराना है, यू कैन गिव द जीपीएस इंफॉर्मेशन टू द रोबोट. सो यू नीड टू प्रोवाइड ऑल द पाथ इंफॉर्मेशन टू द रोबोट. Now we come to the input to the robot. The input can be taken either from the sensors or it can be taken from the cameras. If you have decided, if a robot is using any sensor based information, the robot is used to have certain radar or a sonar to catch the signals. So or if there are certain type of sensors like environment sensors or certain IR type of sensors, such sensor should give the input to the robots and if it is not
एंड इफ इट इज नॉट द सेंसर्स देन यू कैन यूज द कैमराज ऑल्सो. कैमरा को यूज करने का क्या डिसएडवांटेज होता है, बट बिकॉज द कैमरा इमेज प्रोसेसिंग इज वेरी स्लो, तो आपका जो रोबोट है वो इसमें यू कैन से द सिग्नल पासिंग मैकेनिज्म इज स्लो इफ इट इज अ कैमरा. इट जनरली इट इज नॉट रिकमेंडेड टू हैव द कैमरा टाइप ऑफ सेंसर विद द रोबोट टू मेक इट प्रोसेस फास्ट. नेक्स्ट एस्पेक्ट ऑफ रोबोट इज दैट ऑब्स्टेकल अवॉइडेंस. ऑब्स्टेकल को अवॉइड करने के लिए देयर कैन बी डिफरेंट सेंसर्स जो आपके ऑब्स्टेकल को डिटेक्ट करते हैं, और ऑब्स्टेकल वंस द ऑब्स्टेकल हैज बीन डिटेक्टेड तो आपके रोबोट में क्या करना चाहिए. वंस द ऑब्स्टेकल हैज बीन डिटेक्टेड या तो आपका रोबोट शुड स्टॉप, रीप्लान द पाथ एंड रिज्यूम, या फिर आपका रोबोट ने क्या करना चाहिए, इट शुड स्लो डाउन द प्रोसेस एंड चेंज द डायरेक्शन. इन केस ऑफ वाटर, इन केस ऑफ स्काई, यू कैन नॉट आस्क देम टू स्टॉप एंड ड्रॉप डाउन. वी कैन नॉट से, वी कैन से यू स्लो डाउन एंड चेंज द डायरेक्शन एंड बी सेफ. सो इट ऑल डिपेंड्स ऑन वॉट इज द टाइप ऑफ रोबोट. इन केस ऑफ अंडर वाटर व्हीकल, इफ द ऑब्स्टेकल इज डिटेक्टेड, यू मे चेंज द डेप्थ और द एटीट्यूड. सो यू नीड टू टेल रोबोट how to avoid the obstacle. If the obstacle comes, what is the corrective measure. Now we are coming to robotic programming. Robotic programming is, it is robot, robotic programming means you have to give certain computer commands. Generally the robotic programming is they are not very high level languages. They are inter, you can say ke robotics ki programming ke liye ya assembly language hum use mein nahi lete, bahut high level language jo aapki graphics based hai wo bhi use nahi lete, par robotics ki programming ke liye hum kaun si languages use mein lete hain, like C, C++, Java, Python or so. Aur sath mein humko kya lagta hai, ye jo programming languages hain, by using that programming language aap robotics ka pura code kar sakte hain. और इसके साथ में आपको क्या लगता है, यू नीड सर्टेन टाइप ऑफ एप्लीकेशंस. ये एप्लीकेशंस क्या है, दे आर लाइक एटमेल स्टूडियो और कील. दीज एप्लीकेशंस आर अलाउइंग अस टू राइट अवर कोड्स. और ये क्या करते हैं एप्लीकेशंस, हमको क्योंकि आपका जो कोड है उसको आपको यू नीड टू बर्न दैट कोड इनटू योर रोबोट. तो रोबोट में बर्न करने के लिए इसको ये मशीन में कन्वर्ट करके और उस रोबोट को इट अलाउ यू टू बर्न दैट कोड इनटू द रोबोट. तो इन एडिशन टू दीज प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस यू नीड एडिशनल एप्लीकेशंस दैट अलाउ यू टू बर्न दैट कोड इनटू द रोबोट. नाउ वी आर टेकिंग द ई यंत्रा एज अ केस स्टडी. वी हैव सेटअप द लैब ऑफ ई यंत्रा एट आर इंस्टीट्यूट. Its investment cost is very less. In 2-3 lakhs rupees, they give you the such type of 6-7 robots and the additional accessories which are required to program this type of robots. Ye robots mein all the sensors and processors are incorporated into this on this motherboard. जिसमें आपको मूवमेंट प्रोग्राम करना, मूवमेंट के लिए व्हील्स आर प्रेजेंट, एंड इसके ऊपर जो ये पे बाउंड्री पर दीज सेंसर्स आर एडेड हियर. इनके बाउंड्रीज पे जो सेंसर्स हैं, द फर्स्ट टाइप ऑफ सेंसर इज आईआर रेंज सेंसर. आईआर रेंज सेंसर क्या, व्हाट आर द पर्पस ऑफ आईआर रेंज सेंसर, कि आपकी रेंज को, दे आर कैलकुलेटिंग योर रेंज, हाउ फार अवे यू आर फ्रॉम द ऑब्स्टेकल. आफ्टर कैलकुलेटिंग द रेंज यू कैन गिव द ऑब्स्टेकल अवॉइडेंस एल्गोरिथम टू योर रोबोट. तो आपका जो आई आर सेंसर है ये आपका रेंज को डिटेक्ट करेगा, रेंज रीड करता है. द नेक्स्ट टाइप ऑफ सेंसर इज आई आर प्रॉक्सिमिटी सेंसर. जो प्रॉक्सिमिटी के अंडर में कोई भी ऑब्स्टेकल आता है तो उस समय ये आई आर सेंसर आपको सिग्नल देता है if it is an obstacle.
प्रॉक्सिमिटी मीन्स इट इज कैलकुलेटिंग द डिस्टेंस, उसके विद इन सम प्रॉक्सिमिटी इफ समथिंग हैपन इट विल गिव यू अ सिग्नल. डिफरेंट टाइप ऑफ सेंसर, अदर सेंसर्स क्या है इसमें, व्हाइट लाइन सेंसर्स एंड पोजिशन इनकोडर्स. व्हाइट लाइन सेंसर्स एंड पोजिशन इनकोडर्स के लिए दे हैव गिवन अस अ स्ट्रिप. उस स्ट्रिप में कुछ व्हाइट लाइन्स बने हैं जिसपे हम अपने रोबोट को मूव करके रोबोट के सारे मूवमेंट, उसके डिस्टेंसेज, उसके डायरेक्शन वी कैन प्रोग्राम देम. तो व्हाइट लाइन सेंसर्स आर कि आपका ये जो है व्हाइट लाइन के ऊपर ही रोबोट आपका हमेशा चलेगा. सच टाइप ऑफ पोजिशन इनकोडर्स आर प्रेजेंट, दे विल बी गिविंग यू द पोजिशन ऑन दैट व्हाइट लाइन एंड यू कैन कंट्रोल द मूवमेंट ऑफ दीज टाइप ऑफ रोबोट्स. दिस इंफ्रारेड टीसॉप रिसीवर, इट इज बेस्ड ऑन द इंफ्रारेड सिग्नल्स. जो हमारे टीवी पे इंफ्रारेड सिग्नल होते हैं उसी टाइप का इंफ्रारेड सेंसर है. जो भी वॉट एवर थिंग यू वॉन्ट टू इम्प्लीमेंट विद द इंफ्रारेड रेज यू कैन डू विद दिस टाइप ऑफ रिसीवर. टू इंडिकेट योर आउटपुट इट हैज द LCD. दिस LCD यूनिट इज प्रेजेंट हियर. आप इसमें कुछ भी उसका स्टेटस डिस्प्ले करना चाहते हैं, कुछ भी प्रोग्राम करना चाहते हैं, यू कैन गिव द सिग्नल. या आपका जो आउटपुट है वो इस रोबोट के ऊपर LCD स्क्रीन पे यू कैन सी. फॉर कम्युनिकेशन के लिए इस डिवाइस के ऊपर वन पोर्ट इज प्रेजेंट. इसको कनेक्ट करने का जो कॉर्ड है दैट इज ऑल्सो अ पार्ट ऑफ दिस गेट. यहाँ पे कनेक्ट करके हमको क्या करना है, दिस इज अ सीरियल पोर्ट. इस सीरियल पोर्ट को हमको अपने कंप्यूटर के USB पोर्ट पे कनेक्ट करके यू कैन सीरियली कम्युनिकेट दिस डिवाइस विथ आर कंप्यूटर. इस डिवाइस को कंप्यूटर से क्यों कनेक्ट करना पड़ता है हमको, क्योंकि आप जो भी प्रोग्राम करेंगे उस प्रोग्राम को हम किस पे लिखेंगे, वी विल बी राइटिंग दैट प्रोग्राम इन द कंप्यूटर और फिर उस प्रोग्राम को हम इसके जो भी चिप है उस पर हम बर्न करेंगे. तो कंप्यूटर कम्युनिकेशन इज रिक्वायर्ड. तो आपका यहाँ पे सीरियल पोर्ट है एंड दिस कॉर्ड विल बी कनेक्टेड टू द USB पोर्ट ऑफ योर कंप्यूटर. इस डिवाइस को कम्युनिकेट वाई, दिस डिवाइस कैन वायरलेसली ऑल्सो कम्युनिकेट. इस डिवाइस के ऊपर वायरलेस कम्युनिकेशन के लिए ZigBee मॉड्यूल इज प्रेजेंट. तो जैसा ब्लूटूथ है वैसा ZigBee मॉड्यूल होता है, जिसमें ब्लूटूथ में कुछ रेंज इज मोर. ब्लूटूथ और इसका रेंज जो होता है वो डिफरेंट होता है, पर ZigBee इज सफिशियंट फॉर अस टू कम्युनिकेट. जनरली इंडस्ट्रीज में एक ZigBee इम्प्लीमेंट करने से पूरा एक सर्टेन एरिया इज कम्युनिकेटिंग, डिवाइसेस आर कम्युनिकेटिंग. ये ZigBee जो है ये ब्लूटूथ से बेटर कैसा होता है कि ZigBee को इट इज़ अ कस्टमाइज्ड वायरलेस नेटवर्क जो आप अपने इंडस्ट्री में सेट कर सकते हैं और आपकी सारी डिवाइसेस आप कस्टमाइज करके कम्युनिकेट कर सकते हैं. तो यू कैन से द ZigBee इज अ पर्सनलाइज्ड वायरलेस कम्युनिकेशन. इस माइक्रो कंट्रोलर, इस वाली, इस जो हमने अभी मदरबोर्ड देखा, इस मदरबोर्ड में माइक्रो कंट्रोलर इज प्रेजेंट. माइक्रो कंट्रोलर के साथ क्या क्या प्रेजेंट है, इसके साथ जो माइक्रो कंट्रोलर प्रेजेंट है 8051 माइक्रो कंट्रोलर इज प्रेजेंट, जिसका स्पेसिफिकेशन है 5 वोल्ट ऑपरेटिंग वोल्टेज, 64 KB ऑफ ऑन चिप फ्लैश मेमोरी, 16-bit टाइमर एंड काउंटर्स आर पार्ट ऑफ दिस माइक्रो कंट्रोलर, इंटरप्ट सोर्सेज, 8 इंटरप्ट सोर्सेज विद 4 प्रायोरिटी लेवल्स आर प्रेजेंट, टाइमर इज प्रेजेंट और इसके जो IO पोर्ट है वो 8-bit के 4 IO पोर्ट प्रेजेंट है, 8-bit के 4 IO पोर्ट. इसको समझना क्यों जरूरी है, क्योंकि वेन एवर यू आर डूइंग द प्रोग्रामिंग, इसका जब तक आपको पता नहीं लगेगा कितने कौन कौन से पोर्ट मेरे IO के पोर्ट हैं, कैसे मुझे सिग्नल देना है, तब तक यू कैन नॉट प्रोग्राम सच टाइप ऑफ रोबोट्स. इंटरप्ट का व्हाट मेनी ऑफ यू मस्ट बी नोइंग, इंटरप्ट का क्या पर्पस है कि आपके पास कोई भी इफ अ प्रोसेस इज गोइंग ऑन और मुझे प्रोसेस को बीच में इंटरप्ट करना है, तो मैं क्या बोलूंगी, मैं डिफरेंट प्रायोरिटी लेवल देके अपने प्रोसेस को आई कैन इंटरप्ट. इफ इट इज अ प्रायोरिटी नंबर 1 तो मेरा जो प्रोसेस है मैंने उसको इंटरप्ट करते ही मैं अपनी चीज एग्जीक्यूट कर सकती हूँ, दैट इज फॉर द इंटरप्शन पर्पस. सो आई होप आई एम गोइंग वेल टिल पॉइंट आई स्टॉप फॉर सम टाइम एंड ओपन फॉर द क्वेश्चंस.
Yes, anyone? Yes, am I audible or not? You are audible. Yes, you are audible, ma'am. Okay. Yes, audible. Okay. So I move ahead. We are discussing the Firebird 5 e-Yantra robot. इसका डायग्राम आई एम डिस्कसिंग दिस, यू कैन सी ये इसका एक माइक्रो कंट्रोलर है. ये माइक्रो कंट्रोलर किस किस से कम्युनिकेट करता है? सब इट इज कम्युनिकेटिंग विद द आउटपुट डिवाइसेस. इस पे आउटपुट डिवाइसेस कौन कौन से हैं? एलसीडी एंड बजर. और इसके और क्या आउटपुट डिवाइसेस हैं? मोटर, जिसमें आप अपने व्हील्स को यू कैन गिव द मूवमेंट. लेफ्ट मोटर, राइट मोटर और डिफरेंट टाइप ऑफ मूवमेंट कैन बी गिवन. इसका जो वायरलेस मॉड्यूल है, ZigBee वायरलेस मॉड्यूल, जो आपको वायरलेसली इस माइक्रो कंट्रोलर से कम्युनिकेट करेगा. इसका सीरियल पोर्ट है, जिसके थ्रू आप कंप्यूटर से कम्युनिकेट करके आप अपने प्रोग्राम को इसके ऊपर, इस माइक्रो कंट्रोलर के ऊपर यू कैन बर्न, राइट. पावर मैनेजमेंट के लिए पावर, आपका पावर बैटरी हैज बीन गिवन, सो यू हैव टू कनेक्ट द पावर ऑल्सो टू दिस Firebird 5 रोबोट. इसके साथ एडिशनली क्या है? इसके साथ IR रिसीवर, ये आपका इनपुट है कि अगर आपको IR सेंसर से कुछ इनपुट देना है तो इट इज गिविंग दैट इनपुट टू माइक्रो कंट्रोलर. और इसके साथ जो अदर सेंसर्स हैं, अदर इनपुट हैं, तो ये जो इनपुट्स हैं, ये ऑल द इनपुट्स आर एनालॉग इनपुट. से फॉर एग्जाम्पल वाइट लाइन, IR प्रॉक्सिमिटी, शार्प IR रेंज, बैटरी वोल्टेज, ये जो भी इनपुट आ रहे हैं ये सारे आपके एनालॉग इनपुट हैं. बिकॉज दिस माइक्रो कंट्रोलर इज अंडरस्टैंडिंग द डिजिटल इनपुट, तो आपको ए टू डी कन्वर्टर भी इसका पार्ट होना पड़ेगा, जो आपके सारे एनालॉग इनपुट को डिजिटल इनपुट में कन्वर्ट करेगा. तो ये जो है एक रोबोट, इफ़ यू सी कि रोबोट का ये बेसिक आर्किटेक्चर है, किसी भी रोबोट में ये सारा पार्ट होना ज़रूरी है, बेसिक आर्किटेक्चर है. ये जो फायरबर्ड 5 है, ये मिनिमल रोबोट है जिसमें आपको इस तरीके से ऑल थिंग्स आर द पार्ट ऑफ अ रोबोट. ए टू डी कन्वर्टर इज ऑल्सो अ पार्ट ऑफ अ रोबोट. नाउ वी विल लर्न वेरी स्मॉल प्रोग्राम्स फॉर दीज टाइप ऑफ रोबोट्स. तो सबसे पहले जो हम प्रोग्राम कर रहे हैं, इसमें हम प्रोग्राम इनपुट के लिए करेंगे, राइट. तो इनपुट आउटपुट के लिए, IO इंटरफेसिंग के लिए, इनपुट कैन बी अ कीबोर्ड और इट कैन बी स्विच और इट कैन बी अ सेंसर. आउटपुट के लिए क्या हो सकता है? आउटपुट के लिए मेरा फायरबर्ड 5 में LCD है, मोटर है, LED है और बजर है. तो इसके डिफरेंट, सबको कम्युनिकेट करने के डिफरेंट टाइप हैं. तो हम इसमें आई एम कवरिंग ओनली वेरी स्मॉल एस्पेक्ट ऑफ दैट ट्रेनिंग, जिसमें सिर्फ इनपुट आउटपुट को ही डिस्कस करूंगी मैं और एक छोटा सा प्रोग्राम बताऊंगी. इसमें जो इनपुट आउटपुट है, इनपुट आउटपुट पिंस में व्हाट वी हैव सीन, इसके इनपुट आउटपुट में 4 पोर्ट हैं, 4 इनपुट आउटपुट पोर्ट. और एक पोर्ट का साइज क्या है? 8 बिट्स. यानी इसमें 32 पिंस ऐसे होंगे जिसमें हम इनपुट या आउटपुट दे सकते हैं. ये जो है, ये आपके जो दे आर ग्रुप्स, ग्रुप्स मतलब एक ग्रुप आपका 8 बिट का है, फिर एक ग्रुप 8 बिट का है, एक ग्रुप 8 का है, एक 8 का है. पूरे 8 बिट को एक साथ मुझे इनपुट देना है या 8 बिट से मुझे एक साथ आउटपुट लेना है. तो इनपुट आउटपुट जो पिंस हैं, इनपुट आउटपुट पिंस, दे आर यूज्ड टू हैव टू गिव द इनपुट टू द माइक्रो कंट्रोलर. तो माइक्रो कंट्रोलर को जो भी इनपुट जा रहा है वो कहाँ से जाएगा? इनपुट पिंस के थ्रू. माइक्रो कंट्रोलर जो भी आउटपुट दे रहा है कहाँ से आएगा? आउटपुट पिंस के थ्रू. तो आपके पास टोटल 32 पिंस हैं जो आपका इनपुट और आउटपुट के जैसा काम करेंगी. नाउ वी विल सी द पोर्ट्स. तो आपके पास 32 पिंस हैं विच विल बी वर्किंग एज इनपुट आउटपुट पिंस. इसको हम क्या बोल रहे हैं? वी आर कॉलिंग इट एज अ पोर्ट. तो यानी एक पोर्ट का मतलब 8 पिंस, 8 पिंस यानी 8 पोर्ट. तो अगर आप इसको देखेंगे तो इस वाले फायरबर्ड 5 में 4 पोर्ट्स हैं और इस 4 पोर्ट्स में हमको इनपुट या आउटपुट देना है, राइट.
you have four ports P0, P1, P2 and P3. तो आपका जो भी इनपुट पोर्ट है उस इनपुट पोर्ट पे आपका इफ इट इज अ सेंसर तो आपका सेंसर जो है इनपुट पोर्ट पे जाना चाहिए. अगर आपका कोई कंप्यूटर है जो इनपुट दे रहा है तो मैं कंप्यूटर के प्रोग्राम्स का भी इनपुट यहाँ पे सेट करूंगी. तो इस पोर्ट पे जो है सेंसर से भी इनपुट आ सकता है या फिर कंप्यूटर से भी इट कैन बी इनपुट फ्रॉम द कंप्यूटर एज वेल. पोर्ट्स क्या है? पोर्ट्स आर द जंक्शन टू कनेक्ट द इनपुट और आउटपुट डिवाइसेस. इफ इट इज अ माइक्रोकंट्रोलर, इस माइक्रोकंट्रोलर का ये जो है ये आपका एक पोर्ट है, पोर्ट नंबर 0. इस पोर्ट नंबर 0 पे यू हैव 8 पिंस, 0, 1 से लेके 7 तक के 8 पिंस हैं. इस पोर्ट पे इफ आई वांट कि मुझे सिर्फ 7 पिन से ही इनपुट देना है, बाकी पिन से आई डू नॉट वांट टू गिव द इनपुट, तो मैं क्या करूंगी, इस 7 पिन पर ही मुझे अगर इनपुट देना है तो जनरली उसके इनपुट को अनेबल करने के लिए आई सेट द डिजिट एज 1. यहाँ पे अगर मैंने एक डिजिट सेट किया मतलब कि मैंने यहाँ पे इनपुट अलाउ कर दिया. अगर मैंने यहाँ 0 सेट किया मीन्स मैंने अपने इनपुट को रेस्ट्रिक्ट किया. तो आपको जिस भी पिन से इनपुट देना है उस पिन पर हम क्या सेट कर देंगे, 1. तो इसे फॉर एग्जांपल मुझे 7, आई वांट टू सेट द 7 पिन एज द अनेबल पिन, तो मैं उसका वैल्यू क्या सेट कर दूंगी, 1. इसका दिस इज वन वे जिसमें मैं इंडिविजुअल पिन लेवल पे गई और पिन लेवल पे जाके मैंने पर्टिकुलर पिन्स को अनेबल किया. सेकंड वे क्या हो सकता है कि आई विल गो टू द पोर्ट लेवल, P0 पोर्ट पे जाऊंगी मैं. इसका क्या मीनिंग है, P0 इज इक्वल टू P0 और हेक्साडेसिमल 80. कैन एनीवन टेल मी व्हाट इज दिस हेक्साडेसिमल 80 का क्या वैल्यू रहता है? यस, इज एवरीवन लिसनिंग टू मी? यस मैडम. हाँ, क्या होता है 80? 80 इज, व्हाट इज 80? हेक्साडेसिमल 80 8 का बाइनरी वैल्यू क्या है? 1000 मैडम. 1000 इन बाइनरी क्या बनता है? 1000 और ये 0 का मतलब 4 times 0, 4 zeros. तो यानी इसका फाइनल वैल्यू क्या बना, 1000 एंड 40. तो आपका 1 यहाँ सेट हो गया, ये 000 और इसके 40. तो फाइनली मैंने क्या किया कि पूरे पोर्ट में क्या वैल्यू डाली, यहाँ पे 1 कर दिया और बाकी सारे में 0 कर दिया. तो मेरा 7 पिन अनेबल हो गया, 7 से इनपुट अलाउ करेगा, बाकी पिन से इट इज नॉट गोइंग टू अलाउ द इनपुट. तो फर्स्ट और सेकेंड केस में क्या, व्हाट इज द डिफरेंस? द फर्स्ट केस इज सेटिंग अवर इनपुट एट द पिन लेवल, ये मेरा सेटिंग कर रहा है एट द पोर्ट लेवल. P0 इज माई पोर्ट, P0 इज इक्वल टू P0 और 80. 80 इज हेक्साडेसिमल, P0 और 80. सो दिस इज हाउ टू गिव द इनपुट इन टू दिस. नाउ कैन एनी वन टेल, आई हैव सेट द P0 इज इक्वल टू FF. क्या मतलब है? P0 को मैंने सेट किया FF. All pins are at set at 1. Yes, all pins are set as 1 means कि मैंने 8 pins जो है मेरी 0 से 7 सब पे मैंने 1-1 सेट किया और सबसे मैंने इनपुट को अनेबल किया है. I want all 8 pins should be enabled for the input. तो इस तरीके से यू कैन सेट द इनपुट टू दिस टाइप ऑफ फायरबर्ड 5 रोबोट. नाउ वी आर मूविंग ऑन. ये प्रोग्राम क्या कर रहा है, पोर्ट 0 इज सेट एज अ इनपुट पोर्ट एंड यू हैव टू रीड द डेटा फ्रॉम पोर्ट 0. और पोर्ट 0 से मुझे कहाँ पे सेंड करना है, आई वॉन्ट टू सेंड दिस डेटा टू पोर्ट 1. तो इसको कैसा प्रोग्राम करेंगे, टू प्रोग्राम इट You have taken a variable of A. ये एक temporary variable है जिसको मैंने initialize किया है. P0 से मुझे input लेना है, सारे all pin से, P0 all pin से मुझे क्या लेना है, I need to take the input. तो P0 को set किया मैंने FF, और जो मैंने FF set किया, I have given this value to A, और A value is given to P1.
फाइनली इस प्रोग्राम में मैं क्या कर रही हूँ, P0 की सारी इनपुट वैल्यूज को आई एम डायरेक्टिंग दिस इनपुट टू द P1. तो आपका जो डेटा है वो P0 से P1 पे इट इज ट्रांसफरिंग. यू आर सेंडिंग द डेटा फ्रॉम P0 टू P1. नाउ वी आर टेकिंग वन एग्जाम्पल. ये एग्जाम्पल में हम क्या कर रहे हैं, वी आर लर्निंग द आउटपुट. आउटपुट डिवाइसेस क्या है, इस डिवाइस पे मेरा आउटपुट है बजर, LCD और LED. अभी मैं आउटपुट कर रही हूँ, बजर प्रोग्राम है मेरा. ये बजर प्रोग्राम क्या है कि मैं, ये जो आपका आउटपुट है, आउटपुट इज डायरेक्टली कम्युनिकेटिंग विद द माइक्रो कंट्रोलर. और ये जो आउटपुट है ये क्या सिग्नल देगा, बजर को सिग्नल देगा. इस बजर को जब मैं 1 सिग्नल दूंगी तो बजर इज गोइंग टू ऑन, जब 0 सिग्नल दूंगी बजर इज गोइंग टू ऑफ और वाइस वर्सा. तो आपको सिर्फ 0 या 1 सिग्नल यहाँ पे पास करना है तो बजर आपका ऑन ऑफ हो जाता है. अदर देन दिस, इस प्रोग्राम में आई एम यूजिंग अ डिले फंक्शन जो मुझे एक पर्टिकुलर टाइम तक डिले देता है कि मैं क्या करूँगी अपने प्रोग्राम को एक लूप में, कि जो मेरा बजर है दैट बजर, आपका बजर विल बी ऑन, देन इट विल हैव अ डिले ऑफ 500 मिली सेकेंड. फिर ये बजर को स्टॉप करेगा, फिर से बजर को ऑन करेगा, फिर 500 मिली सेकेंड का डिले, फिर स्टॉप, फिर 500 सेकेंड का मिली सेकेंड का डिले, फिर ऑन. तो यानी ऑन और ऑफ के अंदर में आई वॉन्ट टू इंट्रोड्यूस द डिले ऑफ 500 मिली सेकेंड. नाउ वी विल बी लर्निंग दिस प्रोग्राम. इस प्रोग्राम में टू राइट सच टाइप ऑफ प्रोग्राम, तो ये जो प्रोग्राम है मेरा, ये इट हैज बीन रिटन इन सी. इसके लिए जो हमने सॉफ्टवेयर यूज में लिया था, द सॉफ्टवेयर वॉज, इट वॉज, द सॉफ्टवेयर वॉज एटमेल स्टूडियो. एटमेल स्टूडियो विल अलाउ यू टू राइट योर प्रोग्राम इन सी. और इसमें कुछ हेडर फाइल्स जो हैं आपकी ऑलरेडी, दे आर फिक्स्ड हेडर फाइल जिसके फंक्शंस हम डायरेक्टली यूज में ले सकते हैं. ये जो हेडर फाइल के फंक्शंस हैं दे आर रिलेटेड टू द रोबोटिक्स एज वेल. हार्डवेयर से रिलेटेड हेडर फाइल्स आर ऑल्सो प्रेजेंट इन टू इट. तो इस प्रोग्राम में हमने सबसे पहले दिस इंट्रिंस हेडर फाइल इज एडेड हियर, जो रोबोटिक्स के वेरियस प्रोग्राम को सपोर्ट करेगा. कौन सा फंक्शन, डिले MS इज प्रेजेंट हियर, और भी कोई अदर फंक्शंस हैं वो आपका इसके अंदर में प्रेजेंट है. इसके साथ में कुछ जो हेडर फाइल्स होती हैं, सम ऑफ द हेडर फाइल्स आर स्पेसिफिक टू द रोबोट्स. यू कैन सी द सम एग्जांपल्स, कि जब हम कुछ IoT किट्स खरीदते हैं तो उसके साथ कुछ हेडर फाइल्स भी आती हैं. वो आपकी जो हेडर फाइल्स होती हैं, दीज हेडर फाइल्स आर स्पेसिफिक टू दैट पर्टिकुलर हार्डवेयर, और उसके हार्डवेयर की यू कैन से उसके डिटेल्स हैं, उसकी असेंबली लैंग्वेज इज प्रेजेंट इन टू सच टाइप ऑफ .h फाइल. तो उन .h फाइल को आपको इसमें इंक्लूड करना इज एसेंशियल. सो दिस हेडर फाइल इज पार्ट ऑफ दिस फायरबर्ड 5 रोबोट. सो आई हैव इंक्लूडेड दिस .h फाइल. आफ्टर डूइंग दिस, अभी मैं क्या कर रही हूँ, आई एम यूजिंग द बजर एज a variable. इस buzzer में P2 क्या है मेरा, P2 is a port. चार port थे मेरे, P0, P1, P2 and P3. तो P0 और P1 अगर input हैं, तो P2 और P3 क्या है मेरे, output port. इस output port को I have, इसकी जो 7th pin है, ये 7th pin जो है आपका, ये initialize हो गई आपकी 7th pin. Maybe सो द बजर इज अ बिट वेरिएबल. इस बिट वेरिएबल में मैं क्या करूँगी, आई विल बी कीपिंग इधर वैल्यू एज 0 और एज 1. इसके अंदर मैं प्रोग्राम में इसका वैल्यू या तो 0 डालूंगी या फिर 1 डालूंगी. और वो जो मेरा प्रोग्राम बजर में जो भी इनपुट जाएगा वो P2 पोर्ट के 7th पिन पर जाएगा. इट इज गोइंग टू गो इन टू द पिन नंबर 7. नाउ वी विल सी हाउ टू राइट द डिले प्रोग्राम. डिले प्रोग्राम को लिखने के लिए इट इज़ वेरी नॉर्मल कि डिले के लिए हम क्या करते हैं, नेस्टेड लूप लगा के.
कि आपको कितने मिलीसेकंड का डिले चाहिए, दिस इज मिलीसेकंड डिले। तो इसमें जो भी आप मिलीसेकंड देंगे उतने मिलीसेकंड में आपको नेस्टेड फॉर लूप लगाना है, और उस नेस्टेड फॉर लूप ने नथिंग करना है, नथिंग मीन्स यू डू नॉट वॉन्ट टू डू एनीथिंग। तो आपने इसमें एंड किससे कर दिया, सेमी कॉलन से। तो आपका ये जो है इतने नंबर ऑफ लूप चलेगा तो आपको इसमें डिले मिलेगा, यू आर नॉट डूइंग एनीथिंग। इट इज नॉर्मल टू इनकॉर्पोरेट द डिले इनटू एनी सिस्टम। नाउ वी कम टू द मेन प्रोग्राम। मेन प्रोग्राम में हमको अपना ये जो बजर का प्रोग्राम है ये इनफाइनाइट टाइम चलाना है। बजर बजेगा 500 मिलीसेकंड स्टॉप, फिर बजर और बंद होगा 500 डिले, और ऐसा मेरा इनफाइनाइट टाइम पे चलता रहेगा। देयर इज नो स्टॉपिंग पॉइंट। तो मैं क्या करूंगी, वाइल वन, वाइल वन यानी इट विल एग्जीक्यूट फॉर इनफाइनाइट नंबर ऑफ टाइम्स। बजर का वैल्यू पहले जीरो, फिर डिले 500 मिलीसेकंड, बजर वन डिले, फिर बजर जीरो डिले, बजर वन डिले, बजर जीरो डिले, एंड सो ऑन। ये आपका क्या प्रोग्राम है, इट इज गिविंग और ब्लोइंग अ बजर फॉर इनफाइनाइट नंबर ऑफ टाइम आफ्टर सम डिले। सो टिल पॉइंट इफ यू हैव एनी डाउट। मैडम यहाँ पे बजर वन, बजर ऑफ और बजर जीरो, बजर ऑन, हाँ ये कैसा है मैडम, यानी यहाँ पे जीरो चाहिए? एक्चुअली ये हार्डवेयर स्पेसिफिक ही है ये। वहाँ पे जो ट्रांजिस्टर ड्राइव कर रहे हैं ना, उसके पहले उन्होंने नॉट गेट लगा दिया है जस्ट एज अ ड्राइवर। डायग्राम ऊपर ऊपर में है, ऊपर वाली डायग्राम जो नहीं थी मैडम, यहाँ पे नॉट है। हाँ, इसलिए आप जो वन देंगे तो जीरो होगा, जीरो होगा तो वन होगा, इसलिए वो ऐसा लग रहा है, जैसा काम कर रहा है। इसलिए रोबोट को समझने के लिए उसका हार्डवेयर डायग्राम समझना बहुत जरूरी है। सो नाउ वी हैव रिटन अ कोड इनटू दिस एमटेल सॉफ्टवेयर। अब इस कोड को हमको क्या करना है, आई वॉन्ट टू बर्न दिस कोड इनटू दिस बोर्ड। इसको बर्न करने के लिए इसमें जिस चीज पे हम मे बी सम रॉम इज प्रेजेंट, और जो आपका रॉम होता है वो प्रोग्रामेबल रॉम होता है, तो इसमें मैं अपने प्रोग्राम को मल्टीपल टाइम्स बर्न कर सकती हूँ। तो इसको बर्न करने से पहले मुझे इसको रीसेट करना पड़ता है, कि पुराना कोई भी प्रोग्राम है तो पहले वो रीसेट हो जाए, और फिर वो मैं अपने प्रोग्राम को उस पर आई कैन बर्न दैट प्रोग्राम इनटू दैट प्रोग्रामेबल रॉम। और एक बार आपका प्रोग्रामेबल रॉम में वो प्रोग्राम आ गया तो आपका ये रोबोट बन गया। नाउ इट विल बी, दिस प्रोग्राम विल बी एग्जीक्यूटिंग अगेन एंड अगेन, और आप जैसे ही ऑन करेंगे ये प्रोग्रामेबल रॉम अप होगा और आपका ये रोबोट वो काम करना शुरू कर देगा। तो इसको कैसे, हाउ टू बर्न इट, तो आपको क्या करना है, आपने जो भी कंपाइल्ड कोड है एमटेल में, आपको उसका पहले हेक्स फाइल क्रिएट करना है। जैसे हम सी में कंपाइल करते हैं वैसा भी इसमें कंपाइल करेंगे, और इसमें हम क्या फाइल क्रिएट करते हैं, वी आर क्रिएटिंग द हेक्स फाइल। ये जो आपका हेक्स फाइल है, अब आपको क्या करना है, इस हेक्स फाइल को इस पे बर्न करना है। इस हेक्स फाइल को बर्न करने के लिए यू हैव टू ओपन अ फ्लैश मैजिक। फ्लैश मैजिक कैन बी पार्ट ऑफ एमटेल और इट कैन बी द डिफरेंट वन, पर ये आपका जो देयर कैन बी द डिफरेंट एंटिटी, कि एक सॉफ्टवेयर आपका हेक्स फाइल बना रहा है, दूसरा सॉफ्टवेयर आपका हेक्स फाइल को लेके बर्न कर रहा है, ये आपका इंटीग्रेटेड एनवायरनमेंट भी हो सकता है और इट कैन बी द सेपरेट एनवायरनमेंट आल्सो। ये डिपेंड करता है कौन सा आप एप्लीकेशन यूज में ले रहे हैं इसको डेवलप करने के लिए। यू हैव टू ओपन अ फ्लैश मैजिक। फ्लैश मैजिक को ओपन करने के बाद अब आपको क्या करना है, द DB9 केबल हैज बीन गिवन एज अ पार्ट ऑफ दिस फायरबर्ड 5। इस DB9 का जो आपका एक पोर्ट है वो फायरबर्ड 5 में कम्युनिकेशन पोर्ट पे कनेक्ट होगा, और एक इसका USB होगा जो आपका कंप्यूटर पे कनेक्ट होगा। और आपको फिर क्या करना है, अपने कंप्यूटर पे यू नीड टू सेलेक्ट योर कॉम पोर्ट। आपको इसमें अपना पोर्ट सेलेक्ट करना है, और पोर्ट सेलेक्ट करने के बाद आपको यू हैव टू सेलेक्ट अ हेक्स फाइल। और आपका कॉम पोर्ट क्यों सेलेक्ट कर रही हूँ मैं, कि मुझे कौन से पोर्ट से कंप्यूटर को हेक्स फाइल भेज रही हूँ मैं रोबोट के पास, दैट यू नीड टू सेलेक्ट द पोर्ट इनटू दिस फ्लैश मैजिक। और उसके साथ में फ्लैश मैजिक में सेकंड सिलेक्शन हम क्या करेंगे, कौन सी हेक्स फाइल।
विच हेक्स फाइल प्रोग्राम को हमने कन्वर्ट किया हेक्स फाइल में, दैट हेक्स फाइल विल बी सेलेक्टेड। और आप जैसे ही इसको शुरू करने से पहले हमको क्या करना है कि आपको यू हैव टू फर्स्ट फ्लैश इट। फ्लैश करने के लिए दो बटन को साइमल्टेनियसली जब हम प्रेस करते हैं तो आपका बूट सिक्वेंस, आपका जो रीप्रोग्रामेबल रैम है वो आपकी फ्लैश होती है, आपकी इट बिकम एम्प्टी। और आपकी जो हेक्स फाइल, फिर जैसे ही आप स्टार्ट करेंगे तो आपका जो हेक्स फाइल है इट विल बी बर्न इनटू दिस रोबोट। सो दिस वाज वेरी ब्रीफ इंट्रोडक्शन ऑफ द रोबोट, कि उसको छोटे से रोबोट को कैसे प्रोग्राम करना है, रोबोट के क्या डिफरेंट पार्ट्स रह सकते हैं और रोबोट को डेवलप करने के लिए डिफरेंट क्या एस्पेक्ट रह सकते हैं, व्हाट हाउ यू कैन डंप योर कोड इनटू द रोबोट। नाउ व्हाट आर द फ्यूचर एस्पेक्ट्स ऑफ रोबोटिक्स, द रोबोटिक्स दे आर यूज्ड इनटू द ऑटोमेटिव डिफेंस, फार्मास्यूटिकल, टेक्सटाइल एंड ऑटोमेटेड एनर्जी। Nowadays the robots are becoming smarter than us. So in the present case the robots are looking like a human being. If you could have seen a picture, I do not know what was the name of a picture, jisme us picture mein the sun was there in the foreign country in the IT industries and the father was feeling very lonely. So usme father was feeling very lonely, so instead of hiring a maid to handle the household things, he has taken a robot. Aur us robot jo tha wo pura human being ko usne replace kiya, uska pura wo take care karta tha, pura medicine ka time, pura usko food serve karna, all the things were taken care by the robot. और वो इतना द पर्सन हैज बीन इन लव विद द रोबोट सो मच कि वो ही वाज नॉट रेडी टू लीव दैट रोबोट, बट सम डे द रोबोट हैज अटैक्ड दैट ह्यूमन बीइंग और उसके बाद उसने रोबोट हैज बीन टेकन अवे फ्रॉम दैट ह्यूमन बीइंग। तो रोबोट जो है वो आपका ह्यूमन बीइंग को रिप्लेस करके ह्यूमन की इवन हमारे सेंटीमेंट्स के ऊपर भी रोबोट अभी हमारे सेंटीमेंट का जो पार्ट है वो भी अभी रोबोट इज यू कैन से दे आर ओवरटेकिंग अवर सेंटीमेंट्स आल्सो, कि हम अपने सेंटीमेंट्स को भी रिप्लेस कर रहे हैं रोबोट से। सम ऑफ देम आर आई कुड सी सम मूवी वेयर दे आर मैरिंग द रोबोट। तो आपका वैसा भी नहीं कि ह्यूमन बींग से सेंटीमेंटल के लिए चाहिए, रोबोट्स आर ओवरटेकिंग द सेंटीमेंट्स ऑफ अ ह्यूमन बींग ऑल्सो। So that is it for today. If you have any question, I am open for the question. Hello, good afternoon, ma'am. Good afternoon, sir. Yes, ma'am. What would happen, suppose? Hello. Yes, sir. Yes. What would happen if robot becomes more intelligent than human beings? I suppose. Not to happen, and because nowadays robots are getting feelings, like here the Sophia robot, they get feelings and they get irritation, they get emotions, everything. So if something happens, in the beginning of the lecture, you said there can never be intelligence than human beings, but at the end of the lecture, it's no. They dekho. ह्यूमन बीइंग का इंटेलिजेंस जो है ना वो इट इज अ जनरलाइज इंटेलिजेंस, राइट। और रोबोट इंटेलिजेंस इज ओनली टू सर्टेन एरिया जहाँ पे ह्यूमन बीइंग ने इसको प्रोग्राम किया है। तो बिकॉज द रोबोट भी कैसे और हाउ द रोबोट इज वर्किंग, रोबोट का जो प्रोग्राम है वो भी हमने किया, हमारे प्रोग्रामर ने किया है। तो मुझे तो नहीं लगता कि रोबोट कैन इट कैन बी इंटेलिजेंट इन सम एरिया, पर जो जनरलाइज इंटेलिजेंस है उसको शायद रोबोट नहीं रिप्लेस कर पाएगा। एनी वन क्वेश्चन? अच्छा हुआ मैडम सेशन, हमेशा कुछ ना कुछ एडिशनल पार्ट होता है। yes.
मैडम का रिक्वेस्ट था रोबोटिक्स का, मैडम लो तो आई हैव रिपीटेड दिस इन द सेकंड दिस ईयर, बट इट वाज अ नाइस सेशन मैडम, क्योंकि पार्टिसिपेंट्स नए हैं ना, तो इन लोगों के लिए अच्छा था. एनी मोर क्वेश्चंस? हेलो मैडम, आई एम डॉक्टर वंदना सुंगरू. मैडम इसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस लगा सकते हैं क्या रोबोटिक्स में? हम लगा सकते हैं. अभी देखो हमने अभी स्मॉल प्रोग्राम लिखा इसमें जो सिर्फ इनपुट आउटपुट ले रहा था. अगर आपने यहाँ पे कुछ ऐसे मॉड्यूल्स लिखे जो डीप लर्निंग के हैं या फिर कोई इंटेलिजेंट है, फाइनली हम क्या कर रहे हैं अपने प्रोग्राम को हेक्स में कन्वर्ट कर रहे हैं, राइट? तो कोई भी AI बेस्ड एल्गोरिथम जो है इस रोबोट पे भी चल सकता है, फायरबर्ड 5 पे भी. तो आई विल रिकमेंड एवरी वन टू सेटअप अ लैब ऑफ दिस. हमने अपने कॉलेज में, वी आर अ गवर्नमेंट कॉलेज, हमारे यहाँ स्टॉक का और DSR का बहुत वैल्यू है, पर हमने इसको किस वे में हैंडल किया है कि हमने पूरा के पूरा लैब अपने स्टूडेंट्स को हैंड ओवर कर दिया है. ऑल कीज आर गिवन टू द स्टूडेंट्स, वो डे नाइट आके दे आर यूजिंग दिस फैसिलिटीज, और उसका हमने एक कमेटी बना के 3 साल उसके पास में रखती हूँ, और फिर उसका हैंड ओवर लेके नेक्स्ट कमेटी को देके हमारा दिस लैब इज रन बाय स्टूडेंट्स एंड फॉर द स्टूडेंट्स. तो ये हमारा एक फ्रूटफुल यू कैन से एक्सपेरिमेंट है जो गवर्नमेंट सिस्टम में भी काम करता है और स्टूडेंट्स आर एंजॉयिंग अ लॉट. प्लीज गिव मी योर कॉन्टैक्ट नंबर मैडम. यस सर. मैम योर कॉन्टैक्ट नंबर, आप अपना कॉन्टैक्ट नंबर चैट बॉक्स में डाल दीजिए. चैट बॉक्स में डालती हूँ मैं जी. आप अगर इस पे ई यंत्र देखेंगे ना, देखिए ई यंत्र जो है आप वेबसाइट पे जाके देखिए. ओके. और ई यंत्र वाले हमको बार बार इनवाइट भी भेजते हैं. आप वहाँ पे साइट पे अगर जाएंगे तो आपको फर्स्ट टाइम पे वो आपको, अगर आपने आपके कॉलेज में प्रिंसिपल ने रिकमेंड किया तो आपको ट्रेनिंग फ्री देते हैं और एक रोबोट भी फ्री देते हैं. और जब आपने लैब को आपने इफ़ यू हैव परचेज देयर 6 or 7 रोबोट्स उसके 2 लाख रुपए में, तब वो रोबोट आपको फ्री होता है, नहीं तो आपको वो रोबोट भी रिफंड करना पड़ता है. तो इट इज़ ओनली टू यू कैन से कि आपको प्रैक्टिस को प्रोपेगेट कर रहे हैं वो, और ये एक बहुत अच्छा, वरना रोबोटिक्स का लैब को सेट करना में करोड़्स ऑफ इन्वेस्टमेंट इज देयर, पर इसमें आपको 2-3 लाख में आप स्टूडेंट को एक अच्छा एक्सपोजर दे सकते हैं जिसमें सारे सेंसर्स प्रेजेंट हैं, इनपुट है, आउटपुट है, AI कर सकते हैं आप इसमें, मोटर्स हैं, व्हील्स हैं. तो एक सिंगल प्लेटफॉर्म पे एक बहुत अच्छा है जो स्टूडेंट को अच्छा इनपुट देता है. ये ओनली 2-3 लाख रुपीज. इसका लिस्ट ऑफ एक्सपेरिमेंट भी है, इसका वो लिस्ट वो खुद ही आपको देते हैं. एक्चुअली वो क्या करेंगे, आपको एक उनकी एजेंसी है जिससे वो कनेक्ट करते हैं, वो एजेंसी आपको सेट ऑफ इक्विपमेंट देगा और उसके साथ आपको कॉस्ट भी देगा, और ऑटोमेटिकली फिर एक IIT बॉम्बे वाले ही आपका ऑनलाइन इनोग्रेशन कर देते हैं उस लैब का, और लैब के बाहर में लगाने का वो नेम प्लेट वगैरह सब देते हैं वो. तो यू कैन से कि दिस लैब इज इन एसोसिएशन विथ NMEICT ई यंत्र IIT मुंबई. हेलो मैडम. यस सर. Madam, do you have a 3D printing setup by using such kind of platform in your lab? Yes, sir. 3D printing setup or 3D printing kind of... नहीं सर, our college is very poor. We can design, I think, by using such kinds of kits. Our college is a government college and established in 2016. So, हमारा कॉलेज अभी बहुत poor है, बहुत ही. Okay. और हमने ये इन द केस ऑफ पुअरनेस आल्सो वी हैव सेट अप दिस लैब. 2-3 लाख इतना पैसा रहता है हमारा. यस मैम. हां यस. एक्चुअली इन द गवर्नमेंट कॉलेजेस द फ्रीडम जो मिलता है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है आगे बढ़ने के लिए. हां, और थोड़े स्टूडेंट्स बहुत अच्छे होते हैं हमारे यहां पे. तो ई यंत्र के जो वेरियस इवेंट्स होते हैं ना, उनके चैलेंजेस होते हैं, उस चैलेंजेस में भी टफ प्रॉब्लम्स आर गिवन, तो हमारे बच्चे उसमें पार्टिसिपेट करते हैं, और अगर उन्होंने पार्टिसिपेट करके उनके किसी क्राइटेरिया में फिट होते हैं तो वो लोग इंटर्नशिप भी देते हैं ई यंत्रा वाले. हाँ, और इसके ई यंत्रा के एक्सटेंडेड वर्जन क्या है कि वो अभी ई फार्मिंग पे भी ट्रेनिंग दे रहे हैं, ई फार्मिंग पे भी चैलेंजेस होस्ट करते हैं, उससे रिलेटेड डिवाइसेस देते हैं वो, और उसकी प्रोग्रामिंग भी सिखाते हैं. तो
तो ये ई यंत्रा यहाँ पे खत्म नहीं होता, वो ई फार्मिंग और आगे भी उसकी जर्नी है। Ma'am, what are the softwares are available in your lab supporting to this robotics lab? नहीं, रोबोटिक्स के लिए सर कोई भी सॉफ्टवेयर नहीं है, उस रोबोट के लिए सी में आप प्रोग्राम कर सकते हैं। हाँ, और एटमेल जो है वो आपका फ्री है प्रोग्रामिंग एनवायरनमेंट, वो आप नेट से डाउनलोड कर सकते हैं। ओके ओके मैम, तो यार नाउडेज बीइंग अ हेड मैं कोई भी रिकमेंड नहीं करती सॉफ्टवेयर परचेज करना, क्योंकि जो परचेज सॉफ्टवेयर है दे आर आउटडेटेड। अभी जो भी नए सॉफ्टवेयर है दे आर ऑल ऑफ देम आर फ्री, तो हम कभी भी सॉफ्टवेयर परचेज पे फोकस नहीं करते हैं सर। Everything can be downloaded from a net, am I right? Yes, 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 MTEL can be downloaded. Okay, thank you, thank you. Hmm. Okay, I think there are no questions. So, thank you so much, madam, on behalf of UGC HRDC Nagpur and from all the participants. I extend my thanks to Dr. Malik, madam, for your wonderful and informative sessions, yesterday's and today's also. Thank you so much, ma'am. Thank you, participant. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, all of you. Now you can proceed for your lunch break. Apna session thoda jaldi khatam hua hai. Next session ka timing remain as it is. I will start the meeting at 1:15. Meanwhile, if you have any query, you can ask. We have 15 minutes more. किसी को कुछ पूछना होगा तो आप पूछ सकते हैं। सेमिनार का टाइम टेबल आप लोगों ने देख लिया है।